आज का दिन मेरे लिए बहुत अच्छा रहा क्योंकि मेरा खास प्रोडक्ट जो मिला। सुबह नींद नहीं खुल रहा था, आंखों में नींद लिए सूर्य भगवान को देखकर ग्राउंड पहुंचा। फिर 2 चक्कर पैदल चलने के बाद बॉडी हीट हो चुका था। उसके बाद लगाए मैंने 5 राउंड ग्राउंड के। रनिंग कंप्लीट होते ही हम लोग पहुंच गए ग्राउंड फुटबॉल खेलने। खेल के बाद आ गए घर और फिर मैंने खाया नाश्ते में मकई। तभी मुझे पार्सल वाले भैया का कॉल आया। पार्सल लेने के बाद नहा धो के फ्रेश हो गया और खाया मैंने खाना। उसके बाद हमने किया अनबॉक्सिंग वीडियो को शूट। अनबॉक्सिंग वीडियो जल्द ही हमारे चैनल पर आने वाला है, जिसके लिए आपको करना है चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक और शेयर। धन्यवाद।